નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ અગિયાર વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ અઢાર આ પાઠનું નામ છે પહેલી ચૂક આ પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો લાઇક કરો શેર કરો અને

खेती व्यवसाय को उत्तम व्यवसाय कहा है इनमें से गोबर का स्थान कहा है तो जवाब ऑप्शन प्रश्न लेखक किसका शौकीन है सिनामा, सिनेमा देखने का चौथा प्रश्न लेखक ने बाजरा को क्या समझा था आदमी पांचवा प्रश्न लेखक शहर जाकर क्या करना चाहते थे रिसर्च त्यार प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित दिए गए विधानों के पूर्ति उचित विकल्प चुनकर कीजिए पहले बेटा यह खेती का पैसा तुमसे नहीं चलेगा यह तो हम जैसे जाहिलों के लिए है बीजो प्रश्न अध्ययन करते करते मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि आदर्श खेती गांव में नहीं हो सकती है त्रिजो मेरे मुंह से पवित्रता की बात सुनते ही चर्चा दंग चर्चा दंग रह गए प्रश्न दूसरे दिन से ही मुझे इस बात की चिंता हुई कि ऐसी मुझसे कहीं दुबारा न हो जाए प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए पहलो प्रश्न लेखक कौन सी कहावत कई बार सुन चुके थे जवाब लेखक निम्नलिखित कहावत कई बार सुन चुके थे उत्तम खेती मध्यम बान भिन्न निदाना सबसे उत्तम व्यवसाय खेती है मध्यम व्यापार है नौकरी निम्न कोटि का कार्य है और भीख सबसे निकृष्ट है बीजो प्रश्न लेखक को बीज और खाद खरीदने कहाँ जाना पड़ा जवाब लेखक को बीज और खाद खरीदने के लिए पहले बीज गोदाम और बाद में शहर जाना पड़ा तीजो प्रश्न लेखक ने बाजरे को क्या क्या समझा लेखक ने बाजरे को आदमी और छायादार पेड़ समझा नंबर निम्नलिखित प्रश्नों के दो-तीन वाक्यों में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न लेखक के चाचा ने लेखक को क्या समझाया जवाब लेखक के चाचा ने लेखक को समझाया कि खेती का काम है तो बड़ा उत्तम पर अंग्रेजी पढ़कर खेत नहीं जोता जा सकता खेती के काम में दिन रात पानी और पसीना मिट्टी और गोबर से खेलना पड़ता है यह उन जैसे पढ़े लिखे लोगों का काम नहीं खेती में अरहर की दुठियों पर घूमना फिरना होता है त्यार बीजो प्रश्न लेखक के चाचा का खेत कहाँ पर स्थित है जवाब लेखक के चाचा चा का खेत गांव के दक्षिण की ओर रमेश सर के बाग के आगे से जाने वाले गलियारे से पश्चिम की ओर फुटने वाली राह से उत्तर की ओर जाने वाले मेढ के पूरब गन्ने के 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 खेत खेत पास पास वाले बाजरे के के पास है। त्रीजो प्रश्न कुआ देखकर लेखक ने क्या किया जवाब लेखक अपने चाचा द्वारा बताए गए मार्ग से अपने खेत पर जा रहे थे रास्ते के पास उन्हें एक कुआ दिखाई दिया उन्होंने फिल्मों में देखा था कि हीरोइन कुएं पर पानी भरती है और हीरो खेत की ओर जाते हुए उससे बातें करता है यह सोचकर लेखक ने सीटी बजाई पर कुआं सुनसान था ऐसा कुछ नहीं हुआ चौथो प्रश्न रामचरण जोर जोर से क्यों हंसने लगा लेखक ने खेत की मेड पर खड़े रामचरण से पूछा कि क्या उसका नाम बाजरा है तो रामचरण को घबराहट हुई और उसने कहा मेरा नाम तो रामचरण है लेखक ने जब उससे फिर पूछा कि तो मुझे बताओ कि वह बाजरा कौन है तो उसकी यह बात सुनकर रामचरण राम जोर से हंसने लगा। त्यार प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के सविस्तर उत्तर दीजिए पहला प्रश्न चाचा को खेती का महत्व बताने के लिए लेखक ने कौन कौन से उदाहरण दिए जवाब लेखक के चाचा ने खेती को जाहिलो का पेशा बताया था तब लेखक ने उनसे कहा कि यह चाहो का पेशा नहीं है बड़े बड़े लोगों ने खेती की प्रशंसा की है। कालाइल ने इस पर लेख लिखे है। तो स्वयं किसान ही बन गए थे। कवि वाल्टेयर खुद बागवानी करता था ग्लेस्टन लकड़ी चिरता था अपने देश में भी गौतम ऋषि गेहूं की खेती करते थे इसीलिए खेती को उत्तम व्यवसाय मानना चाहिए इस प्रकार खेती का महत्व बताने के लिए लेखक ने खेती करने वाले कई महापुरुषों के उदाहरण दिए बीजो प्रश्न सिनेमा द्वारा किस प्रकार की खेती की शिक्षा मिलती है जवाब सिनेमा में बड़े बड़े हीरो खेतते जोते जोते गाना गाते हैं। हीरोइन टोकरी में रोटी लेकर खेत पर आती है हरी भरी फसल में दोनों आंख मिचोनी का खेल खेलते हैं फसल काटते समय हीरोइन के साथ बहुत सी लड़कियां नाचती और गाती है वे नाचती जाती है और फसल अपने आप कटती जाती है इस प्रकार सिनेमा द्वारा खेती की शिक्षा मिलती है प्रश्न लेखक को देहात से क्यों निराशा हुई चाचा के बताए अनुसार लेखक अपने खेत की ओर जा रहे थे कुवार का महीना था लेखक को सिनेमा जैसा वातावरण लग रहा था आगे उन्हें एक कुओं दिखाई दिया उन्हें सिनेमा उन्हें सिनेमा का वह दृश्य याद आया जिसमें कुएं पर पानी पड़ती है और खेत की ओर जाते हुए हीरो पर कुआ सुनसान बना रहा न वह किसी के पायल झन के ओर न कोई खड़ा फूटा खेतों में आंख मिचौने का दृश्य भी दिखाई न दिया हीरो के कोरस के गीत भी सुनाई नहीं दिए लेखक को यह निरस्ता पसंद न आई इसीलिए उन्हें દેહાત નિરાશા હોય ત્યાર પછી ચોથો પ્રશ્ન બાર બાર પડા તો આ નો જવાબ અહીં આપ્યો છે ત્યાર પછી પાંચમો પ્રશ્ન પહેલી ચૂક કિસ્સે હુઈ ઓર કેસે જવાબ અહીં આપેલો છે ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર છ તેનો પેલો પ્રશ્ન વિલોમ શબ્દ લખીએ પ્રસંસા તો તેનો વિરોધી શબ્દ નિંદા ઉન્નતિ તો અવનતિ સુનસાન તો આબાદ અને નિરાશા તો આશા ત્યાર પછી પ્રશ્ન છ નો બીજો પ્રશ્ન પ્રત્યય અલગ કરકે મૂળ શબ્દ લખીએ પ્રત્યય છે ઇત પ્રભાવિત તો એમાં પ્રત્યય ઇત મિત્રતા તો પ્રત્યય તા પ્રસન્નતા પૂર્વક તો તા લડકિયા ઈયા અને વૈજ્ઞાનિક તો પ્રત્યય ઇક વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે ધોરણ વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ ઓગણીસની અંદર ત્યાં સુધી આવજો